हेलो माय डियर स्टूडेंट, आई एम हियर योर साइंस टीचर वर्षा उमाटे मैम फ्रॉम रमाबाई देशमुख पब्लिक स्कूल वर्धा। होप यू ऑल आर फिट एंड फाइन। डियर स्टूडेंट, वी नो दैट ड्यू टू कोरोना पैंडेमिक आवर स्कूल स्टार्टेड क्लासेस ऑन यूट्यूब चैनल। सो हार्डली वेलकम माय डियर स्टूडेंट। टुडे वी विल स्टार्ट चैप्टर 7, स्केलेटन सिस्टम एंड द नर्वस सिस्टम। वी विल डिस्कस अबाउट skeleton system. Before studying skeleton system, we must know about the organ system. The human body is made up of organ and organ system. Some organs such as hands, nose, ears, eyes, legs and so on are present on the surface of the body and they are visible. So these organs are called the external organ, while organs such as lungs, heart, stomach, etc. are present inside the body. These organs cannot be seen easily. These organs are called internal organs. Organs has the specific function to perform within the body. The organs of human body work together for the body function efficiently. The organs of body work together in group to perform the particular function. It's called the organ system. The organ system in our body are respiratory system, nervous system, skeleton system, reproductive system, excretory system, etc. Different organ system perform different function in your body. Here in this exercise, organ system name and their function are given. Let's match correctly. First picture is brain. It comes in nervous system. So what is the function of nervous system? It helps us think and do action. Second picture is the stomach. It is the part of digestive system. And what is the function of digestive system? It helps in digesting food to give energy. You have already learned in 4th standard about the digestive system. Third one picture is the lungs. These a part of respiratory system. What is the function of respiratory system? It helps in taking in oxygen and giving out carbon dioxide. One picture is skeleton system. This is the skeleton system. The function is to give shape to the body. And today in this video, we will learn about the skeleton system. First of all, what is the skeleton system? The skeleton system is a framework of bones, are also called skeleton, that gives support to the body. So student, what is the skeleton system? The skeleton system is a framework of bone. If you touch and gently press the hands, chest and head, legs and feet, you will feel hard material inside the body. This hard material is the bones present inside the body. This skeleton system gives shape and support to our body. Without skeleton system, we can't even stand. There are 206 bones in the adult human skeleton. Here is the picture that shows different parts of human skeleton. A baby is born with about 300 bones, but as baby grows, some of the bones join together and finally an adult has the 206 bone. There are different parts of the human skeleton are skull, rib cage, backbone, limbs and girdle. Which are the different parts of the human skeleton? These are the skull, rib cage, backbone, limbs and girdle. Let us start with the skull. The skull protect the brain. The skull of adult human beings generally contains 22 bones. All bones in the skull are fixed except the lower jaw. हमारा जो lower jaw है वो fix नहीं होता है. The movable lower jaw enable us to talk and eat. The upper and lower jaw have teeth.
सो स्टूडेंट, स्कल हमारे ब्रेन को क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है। अडल्ट वुमन के स्कल में कितने बोन्स होते हैं? 22 बोन्स होते हैं। स्कल के 2 पार्ट्स होते हैं, क्रेनियम एंड मैंडिबल। क्रेनियम के सभी बोन्स फिक्स होते हैं और मैंडिबल मूवेबल होते हैं। इसकी वजह से हम च्यू कर सकते हैं और बोल सकते हैं। और अपर एंड लोअर जॉ में टीथ होते हैं। नाउ कमिंग टू द रिब केज। रिब्स आर थीन एंड कर्वोस दैट फॉर्म्स अ केज इन द चेस्ट कॉल द रिब केज। केज मीन्स क्या होता है? पिंजरा, पिंजरा लाइक स्ट्रक्चर। रिब्स हियर इन दिस पिक्चर, रिब केज इज देयर। यू कैन सी द केज लाइक स्ट्रक्चर, इट इज मेड अप ऑफ रिब्स। द रिब्स केज प्रोटेक्ट्स अवर डेलिकेट ऑर्गन हार्ट्स एंड लंग्स। मोस्ट पीपल हैव 12 पेयर्स ऑफ रिब्स, सो वी कैन से दैट रिब केज इज मेड अप ऑफ 24 बोन्स। अ लॉन्ग बोन एट द सेंटर ऑफ द चेस्ट कॉल्ड द स्टर्नम होल्ड्स द रिब फ्रॉम द फ्रंट। यू कैन सी हियर द स्टर्नम दैट इज अ लॉन्ग बोन एट द सेंटर ऑफ द चेस्ट। द स्टर्नम होल्ड्स द रिब फ्रॉम द फ्रंट एंड रिब्स आर ऑल्सो अटैच्ड टू द बैकबोन एट द बैक। हाउएवर द लास्ट टू पेयर्स ऑफ रिब्स आर नॉट अटैच्ड टू द स्टर्नम एंड सो आर कॉल्ड द फ्लोटिंग रिब्स। रिब्स जो होते हैं वो थीन एंड कर्व बोन से बना हुआ है, जो एक पिंजरे जैसा स्ट्रक्चर बनाता है। इस रिब केज में हमारे हार्ट, लंग सेफ रहते हैं। रिब केज 12 पेयर्स को रिब से बना हुआ है, मतलब कि टोटल 24 रिब्स होते हैं। हमारे चेस्ट के सेंटर में लॉन्ग बोन होता है जिसको स्टर्नम बोला जाता है। इस स्टर्नम के साथ रिब्स जो है वो आगे से अटैच होते हैं और रिब केज के पीछे तरफ बैकबोन होता है। लेकिन रिब्स के 2 पेयर्स होते हैं जो बैकबोन से जुड़ी नहीं होती है, इसलिए उसको फ्लोटिंग रिब्स कहते हैं। द नेक्स्ट वन इज बैकबोन। द बैकबोन प्रोटेक्ट्स द स्पाइनल कॉर्ड। इट इज मेड अप ऑफ 33 स्मॉल बोन्स कॉल्ड द वर्टिब्री। द सिंगुलर ऑफ वर्टिब्री इज कॉल्ड द वर्टिब्रा। दिस बोन्स हेल्प अस टू टर्निंग, बेंडिंग, ट्विस्टिंग एंड कीप अवर बॉडी अपराइट। The backbone is also called the vertebral column. You can feel your backbone by running your hands along the center portion of your back. Backbone हमारे spinal cord को protect करता है। यह 33 small bone से बना होता है जिसे vertebrae बोलते हैं और एक bone को vertebra बोलते हैं। Backbone को vertebral column भी बोला जाता है। Backbone एक तरफ से skull के साथ और दूसरी तरफ से हिप के साथ जुड़ा होता है और बैकबोन की वजह से हम टर्न कर सकते हैं, बेंड कर सकते हैं, ट्विस्ट कर सकते हैं और सीधे खड़े रह सकते हैं। नाउ लेट अस डिस्कस अबाउट द लिम्स। वी हैव टू पेयर्स ऑफ लिम्स, द अपर लिम्स और आर्म्स एंड द लोअर लिम्स और लेग्स। नाउ लेट अस डिस्कस अबाउट द लिम्स। The upper limbs have two parts, the upper arm and the lower arm. हमारे जो upper limbs होते हैं उसके दो parts होते हैं, upper arms and lower arms. Upper arms is made up of a single bone called the humerus. It is joined at the elbow to the pairs of bones called the radius and ulna that forms the lower arms. अपर आर्म्स एक बोन से बना होता है जिसको हम ह्यूमरस कहते हैं और लोअर आर्म जो दो बोन से बना होता है उसको हम रेडियस एंड अल्ना कहते हैं। अपर आर्म्स एंड द लोअर आर्म्स दोनों जहाँ पे जॉइंट होते हैं उसको हम एल्बो कहते हैं। हमारा हैंड लोअर आर्म के साथ जुड़ा होता है जिसके 27 स्मॉल बोन होते हैं। इस स्मॉल बोन की वजह से हम हमारे हैंड्स को ट्विस्ट कर सकते हैं या कोई भी चीज़ उठा सकते हैं। नाउ लेट अस सी अबाउट द लोअर आर्म्स।
लोअर लिम्स ऑल्सो हैव टू पार्ट्स, अपर लेग एंड द लोअर लेग। जो हमारा लोअर लिम्स होता है उसके भी दो पार्ट्स होते हैं जिसको हम अपर लेग एंड लोअर लेग बोलते हैं। अपर लेग इज ऑल्सो मेड अप ऑफ सिंगल बोन कॉल्ड द फीमर और द थाई बोन। इट इज द लॉन्गेस्ट बोन इन द ह्यूमन बॉडी। ये सबसे लॉन्ग बोन है हमारे ह्यूमन बॉडी का। द लोअर लेग इज मेड अप ऑफ टू बोन्स कॉल्ड द टीबिया एंड फिबुला, द जॉइंट दैट जॉइन द फीमर एट द नी। स्टूडेंट, हमारा जो लोअर लेग है वो टू बोन से बना होता है जिसको हम टीबिया एंड फिबुला बोलते हैं। अपर लेग एंड लोअर लेग जहाँ पे जॉइंट होते हैं उस पार्ट को नी कहते हैं। हमारा एंकर एंड फिट में टोटल 26 बोन होते हैं। नाउ लेट डिस्कस अबाउट गर्डल्स। गर्डल्स आर रिंग लाइक बोनी स्ट्रक्चर कनेक्टिंग द स्कल एंड वर्टिबल कॉलम टू द अपर एंड लोअर लिम्स। देयर आर टू गर्डल्स प्रेजेंट इन द ह्यूमन स्केलेटन। दीज आर द शोल्डर गर्डल्स एंड द हिप गर्डल्स। गर्डल्स रिंग लाइक बोनी स्ट्रक्चर है जो स्कल एंड वर्टिबल कॉलम को अपर लिम एंड लोअर लिम से जोड़ता है। हमारे बॉडी में टू टाइप्स के गर्डल्स होते हैं, शोल्डर गर्डल एंड हिप गर्डल। द शोल्डर गर्डल कनेक्ट्स द अपर लिम्स टू द बॉडी। इट इज मेड अप ऑफ कॉलर बोन एंड शोल्डर ब्लेड। सेकंड इज द हिप गर्डल। हिप गर्डल कनेक्ट्स द लोअर लिम्स टू द बॉडी। डियर स्टूडेंट, यू कैन सी इन दिस पिक्चर, शोल्डर गर्डल से हमारे अपर लिम्स जुड़े होते हैं जो कॉलर बोन्स एंड शोल्डर ब्लेड से बने हैं। हिप गर्डल हमारे लोअर लिम को बॉडी के साथ जोड़ता है। नाउ वी हैव डिस्कस अबाउट द पार्ट ऑफ स्केलेटन सिस्टम, दैट इज स्कल, रिब केज, बैकबोन, लिम्स एंड गर्डल। Dear student, in the next video, we will discuss about the function of skeleton system. Stay home, stay safe, stay connected. Thank you.